नमस्कार मित्रांनो आज आम्ही राजस्थानमधील चित्तोडगड पाहण्यासाठी जात आहे हा येत आहे की बरावा पावसाळ्याचे दिवस आहेत त्यामुळं पाऊस चालू आहे आणि सोबत छत्री घेऊन मी माझ्या मित्रासोबत जात आहे वर चित्तोडगडवर जाण्यासाठी अशी गाडीची देखील व्यवस्था आहे आणि गाईड पण आपल्याला त्या ठिकाणी मिळून जातो किती कमी पडते की या हे असे एकूण सात ते आठ गेट आहेत प्रत्येक गेटला वेगवेगळं नाव आहे ला वेग वेग ला आता या गेटचं नाव हनुमान गेट म्हणजे हनुमान पोल असं आहे थांबा सांगा आम्हाला का खूप जोराचा पाऊस चालू आहे समोरच्या गेटमधून आपल्याला गडावर जायचे आहे मोठा पाऊस आहे गाइड चित्तौड़गढ़ बदल विविध महत्वाची माहिती सांगत की कोशिश की राजपूत राजा जब युद्ध के थे तब मारे जाते तब उनकी महिलाएं अपनी उन्होंने तेरह हजार महिलाओं के साथ जुड़ा और थर्ड अटैक में सात हजार महिलाओं ने जुड़ दिया यहाँ पे जो बाहर देश में और उवर उन सबको गुप्त रखते बाहर उठाई जाए लड़े रण बंका राठौड़ मैदान में रण बंका राठौड़ राठौड़ जिनकी हाँ चलते ओ इधर फोटो क्यों किसका लंच ओ चला क्या ना देख काटेला गोविंद जी हमें करके अच्छा फिंस तो तो 67 है हाँ फिंस 67 एक ने टेक किया था इस समय हाँ मेवाड़ में तो यहाँ से एक राजपूत राजा महाराष्ट्र गया था शिवाजी महाराज आजी तो राजा बनाया गया तो राजपूत होना जरूरी राजा बनने के लिए अच्छा क्षत्रिय होना जरूरी है तो उनका कुल निकाला गया है की कि ये से है अच्छा तो फिर पता चला है कि ये मेवाड़ी है अच्छा मेवाड़ से यहाँ से राजा उधर गए तो उनकी अठाईसवी पीढ़ी में अच्छा संभाजी महाराज हुए हाँ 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 हा। तो फिर उनको कहा कि ये मेवाड़ी राजपूत है अच्छा तो फिर उनको राजा बनाया गया अच्छा बगा हिस्ट्री कितने चार साल कितने अपने महित नौत है आने नौ हाँ। आ तुजा भवानी च मंदिर है बगा हे नौ लखा पॉइंट है हाँ पंद्रह सौ सत्ताईस के अंदर में बाबर और यहाँ के राणा सांगा के साथ फाइट हुई थी राणा सांगा खानवा के अंदर जिसमें अस्सी गांव लगे थे राणा सांगा के उसके बाद में उनकी हालत बिगड़ गई फिर उनकी डेथ हो गई यहाँ के जो भोजराज जो मीरा के पति थे वो भी जल्दी डेथ हो गई थी उनके बाद में राणा विक्रमादित्य राजा बनाया गया वो थोड़े मंद बुद्धि के थे तो यहाँ पे मौका देख के बन हत्या कर दी और उदय सिंह जी को भी मारना चाहता था उदय सिंह जी उस समय गोद में थे मस्त <laughs> बगा <laughs> काल में शासन काल में बहुत सारे मंदिर पैलेसों का निर्माण करवाया कर रहा है विजेश किला किलांबल महल ये कुंभ स्थापित कला में उनका काफ़ी अच्छा योगदान रहा इस पैलेस को जमाने में दो भागों में डिवाइड किया गया एक तरफ लेडीज पार्ट एक तरफ जेंट्स पार्ट इसी पैलेस में दीवानी दीवाने नृत्य प्रोग्राम हुआ था जो मैंने आपको जो घटना घटी थी पन्ना डाई वाली वो इसी पैलेस के अंदर हुआ था पैलेस के अंदर में यह ठिकानी सूर्या की उपासना की उनके द्वारा एक सूर्य वहां पे बड़ा सा देखने को मिलता है जो एंट्री करते हैं जिसका वजन तो तो है आगे गोम की कुंड पानी गिरता है भगवान शिव के शिवलिंग पे आज या गुप्त मार्गातून राणी जात होते आणि पलीकडं जाऊन तिथं स्नान करून परत या गुप्त मार्गाने वर येत होते देखने। देखने एक, देखने एक देखने अंडर का हो। देखने

को पाने के लिए मेरा भाई यहाँ की बहुरानी थी अच्छा महाराणा सांगा के सबसे बड़े पुत्र भोजराज सिंह की वाइफ अच्छा जिन्हें बचपन ऐसी कृष्ण भक्ति थी। अच्छा? जो उनके देवन को पसंद नहीं था राणा हाँ। विक्रमादित्य को जो उनको विष का पिलाया जो अमृत में बदला अच्छा वो स्टोरी भी है उनका मंदिर उस साइड में जब भी हम लोग विजिट करने के लिए जाएंगे अच्छा ये सब रानियों के रूम हुआ करते अच्छा लगभग इस पैलेस के अंदर में सौ से डेढ़ सौ रूम हुआ करते एक किलोमीटर तक फैला हुआ था खिलाफ

ये से यहां यहां के... या ठिकाणी संत मीराबाई आणि श्रीकृष्ण यांचे सुंदर असे मंदिर आहे

और बीच में से देखेंगे ऊपर में जो चक्रा है महाराष्ट्र में नासिक ताम्बकेश्वरेश्वर है ना सर उनका आएगा का लुक है ये गरुड़ है विष्णु भगवान के जो रथ हुआ करते थे चौथे जो अवतार वरा, वरा के रथ हुआ करते थे पास में मीरा भाई मीरा भाई मीरा भाई यह है की रानी थी महाराणा मेवाड़ मारवाड़ की बहु रानी और मारवाड़ी बेडों का मेडता नागौर जिले में मेडता गांव के हे विजय स्तंभ है राणी पद्मावती यानी जोहर के लिए यहाँ पर आपको चार मोन्यूमेंट देखना है सबसे पहले विजय स्तंभ विजय की याद में बनाया गया विजय स्तंभ सन चौदह में महाराणा कुंभा ने गुजरात और मालवा दो स्टेट पे विजय प्राप्त किया था गुजरात के अहमद शाह मालवा के दोनों पे विजय प्राप्त करने की में एक सौ बाईस नौ मंदिर में बना है भगवान शिव का जो डमरू होता है वो सरकार में बना है चौड़ा बीच में से पतला ऊपर से दस साल इसको बनने में लगा और नब्बे लाख रुपया उस जमाने में बना हाँ नीचे टाइम में आप गार्डन देख रहे हैं जमाने में इस पूरे एरिया के अंदर में लगभग पचास फीट नीचे गड्ढा हुआ था तो उस गड्ढे में लकड़ी इकट्ठी करके अग्नि जलाई जाती थी और महिलाएं सोलह श्रृंगार करके यहाँ मंदिर में पूजा पाठ करके उस अग्निपुल में पूछ जाती थी उसे कहते थे जोहर खड़ा की गवर्नमेंट ने उस गड्ढे को तो बंद कर दिया मनुष्य जानवर गिर न जाए और एक हवन पुल बनाया एक बोर्ड लगाया जिसे पता चलता है की ये जोर स्थल हर साल मार्च के एकादशी को हमारे यहाँ चोड़ मेला होता है आस पास के राजपूत समुदाय के लोग साथ में करीबन सोलह हजार सैनिक लोग युद्ध भूमि में युद्ध भूमि में जाके अलाउद्दीन को कहा जाता है कि रानी से तो अलाउद्दीन पाल है पालकिया लंबा था हे ब्रह्मा विष्णू आणि महेश यांचे मंदिर आहे आतमध्ये सुंदर असे मूर्ती आहेत ના એકુ ચાલે નહી ચાલા યે ખાલીયા કી સંગા ઓ સર મૈત સંગા લ્યા ત્યા राणी गुप्तमार्गाने याच ठिकाणी येऊन स्नान करून परत गुप्त मार्गानेच वर जात होते ये गौमुख बने जरना जरे निर्भयनाथ किठोर करोड़ करोड़ वस्त्र वर्ष तपस्या करे तब पावे घर किट अर्थात इस किले पे विजय प्राप्त करना संभव नहीं है तेरह किलोमीटर के अंदर में ये बाउंड्री सेफ्टी के लिए लेकिन कहते ही घर का विधि लंका डाइट हर बार कोई ना कोई बंदा अंदर के राज बाहर पहुँचा देता तो इस किले को हार का करोड़ देता वरना इस किले पर विजय प्राप्त करना संभव नहीं है सामने जो खंडर हवेली देख रहे हैं वो जयमल पता जी की अवेली तो बारे में मैंने बताया था घर अलग हो गई देंगी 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 देंगी। देंगी। आप फोटो वगैरह ले लीजिए वो एक पीता ना या ठिकाणाहून पूर्ण चित्तोडगड शहर दिसते हे चित्तोडगडाचे रेल्वे स्टेशन आहे प्रवास करताना आणि प्रत्यक्ष विविध ठिकाणं पाहताना काढलेल्या फोटोंचा हा संग्रह आहे संपूर्ण वीडियो पालाबल खूब खूब धन्यवाद